नमस्कार दोस्तों, आप सभी का सिद्ध होम रेमेडीज में स्वागत है। मित्रों, आजकल लोगों का आयुर्वेद के प्रति रुझान बढ़ रहा है। आयुर्वेद की एक दिव्य औषध है सीतोपलादी चूर्ण। इसे शहद के साथ सुबह शाम लेने से सर्दी, खांसी, कफ आदि विकार दूर होते हैं और रोग प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि होती है। बाजार में अलग अलग कंपनियों द्वारा निर्मित सीतोपलाद चूर्ण मिलता है, परंतु यदि स्वयं ही सीतोपलाद चूर्ण बनाया जाए तो वह अत्यंत ही गुणकारी होता है। सीतोपलाद चूर्ण बनाने की विधि अत्यंत सरल है। इसे आसानी से घर पर ही बनाया जा सकता है। इसको बनाने के लिए कुछ सामग्रियों की आवश्यकता है जो किसी भी पंसारी की दुकान पर आसानी से उपलब्ध है। इसको बनाने के लिए इन सामग्रियों की आवश्यकता पड़ती है। दालचीनी 10 ग्राम, छोटी इलायची 20 ग्राम, पीपर 40 ग्राम, वंशलोचन 80 ग्राम, मिश्री 160 ग्राम। दोस्तों, अब इन सभी सामग्रियों को कुटनी में डालकर कूट लें। इसके बाद जब छोटे छोटे टुकड़े कर दें, सर्वप्रथम इसमें आप दालचीनी डाल दें, फिर आप छोटी इलायची डालें, फिर आप इसमें मिश्री पीपर डाल दें और इन तीनों को पहले कूट लें। जब इसके टुकड़े बारीक हो जाएं, थोड़े टूट जाएं एकदम, जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं मैं कूट रही हूँ, तब आप इसमें मिश्री डाल लीजिए। फिर मिश्री के टुकड़ों को भी कूटिए, उसको बारीक कर लीजिए। जब मिश्री हमारा कूटकर तैयार हो जाए, थोड़ा फूट जाए, उसके बाद हम उसमें वंशलोचन डालेंगे। वंशलोचन को सबसे लास्ट में डालना चाहिए। इसके बाद आप इन सभी को मिलाकर खूब बारीक कूट लें। दोस्तों, ये अब हमारा कूटकर पूरी तरीके से तैयार हो गया है। अब हम इसे किसी ग्राइंडर में रख लेंगे। इसके बाद इसको हम पीस लेंगे बारीक। इस तरह से आप इसे मिक्सर में अंदर। दोस्तों, अब आप देख सकते हैं कि हमारा ये पीसकर अच्छी तरीके से तैयार हो गया है, बारीक चूर्ण सीतोपलादी का। अभी हमारा सीतोपलाद चूर्ण तैयार। अब इस चूर्ण को एयर टाइट जार में रखकर सुरक्षित कर लें। देखिए दोस्तों, ये आधा चम्मच आप सीतोपलाद चूर्ण इस तरीके से ले लें और यहाँ पे रख दीजिए। इसके बाद हम इसमें इतनी मात्रा में शहद लेंगे। ये आप इतनी ही मात्रा में शहद भी ले लीजिए और इन दोनों को मिक्स कर दीजिए। ये देखिए, हमारा ये सीतोपलाद चूर्ण तैयार है। अब इतनी ही मात्रा में सीतोपलाद चूर्ण सुबह शाम दोनों वक्त लेना है। इसका टेस्ट बहुत अच्छा है दोस्तों। इसे मैं आपको खुद टेस्ट करके बताती हूँ। दोस्तों, अगर आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।